امید بھی کردار پہ پوری نہیں اتری، یہ شب دل بیمار پہ پوری نہیں اتری، وہ خوف کا عالم تھا تیرے شہر میں کل رات، سچائی بھی اخبار پہ پوری نہیں اتری۔ کیا بات ہے، بہت بڑھیا، ہمارے اوپر زندہ باد زندہ باد۔ یہ وہ زمانہ کہ جب ٹی وی چینلز اور اخبار بھی سچ لکھنے سے خوف محسوس کرتے ہیں، مشاعرے کے ڈائس سے ایک آواز اٹھتی رہی ہے جس نے ہمارے دلی جذبات کو بڑی مضبوطی کے ساتھ اپنے منفرد چٹیلے لہجے میں ظالم حکمرانوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا اس کے اندر ایک جذبہ ہے، ایک طاقت ہے، ایک عجیب و غریب لہجہ آپ ان کے ہاں پائیں گے جو آپ کو گدگدائے گا بھی، آپ کو سوچنے پر مجبور بھی کرے گا اور آپ کے جذبات کی غمازی بھی کرے گا۔ میں اس شاعر کو اس وقت آواز دینا چاہتا ہوں جو مشاعرے کو ایک دم سے بہت بلندی تک پہنچا دے گا۔ میں اپنے بہت ہی پیارے بھائی، بہت ہی خوبصورت لب و لہجے کے شاعر جناب عثمان مینائی سے گزارش کر رہا ہوں، زوردار تالیوں کے ساتھ، اتنی نہیں اور زوردار تالیوں کے ساتھ عثمان مینائی صاحب سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور مشاعرے کو مشاعرہ بنا دیں۔ آپ کے دیار میں پہلی مرتبہ حاضر ہونے کا شرف حاصل ہو رہا ہے۔ میں بنا کسی تمہید و تقریر کے ایک مطلع سے آغاز کرتا ہوں، سماعت فرمائیے۔ جی ارشاد، حضرات سنیں۔ عرض کیا ہے کہ لگے ہیں خون کے جتنے وہ داغ صاف کرو، لگے ہیں خون کے جتنے وہ داغ صاف کرو، خون کے جتنے وہ داغ صاف کرو، سڑک کو چھوڑو تم اپنا دماغ صاف کرو۔ ارے بھائی واہ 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 واہ، کیا کہیں، سڑک کو چھوڑو تم اپنا دماغ صاف کرو، جتنے وہ داغ صاف کرو، سڑک کو چھوڑو تم اپنا دماغ صاف کرو۔ ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں کہ آخری سین ہے یہ مووی کا، آخری سین، آخری سین ہے یہ مووی کا، اب ویلن صرف مار کھائے گا۔ واہ واہ واہ، آچار سنہتا لگ چکی ہے، واہ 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 واہ، کیا کہنے، آخری سین ہے یہ مووی کا، اب ویلن آخری آئی ایم مووی کا، اب ویلن صرف مار کھائے گا۔ ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں، کیا کہ کیوں بند کیا ان کو ذرا مجھ کو بتاؤ، کیوں بند کیا، کیوں بند کیا ان کو ذرا مجھ کو بتاؤ، کیوں بند کیا ان کو ذرا مجھ کو بتاؤ، یہ نوٹ تھے کاغذ کے، مسلمان نہیں تھے۔ ارے بھائی واہ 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 واہ، کیا کہنے کیا کہنے، کیوں بند کیا ان کو، کیوں بند کیا ان کو ذرا مجھ کو بتاؤ، یہ نوٹ تھے کاغذ، یہ نوٹ تھے کاغذ کے، مسلمان مسلمان نہیں تھے۔ ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں کہ اپنے گھر میں اسے عزت سے ادب سے رکھو، اپنے گھر میں، اپنے گھر میں اسے عزت سے ادب سے رکھو، وہ اگر ماں ہے تو گلیوں میں بھٹکتی کیوں ہے۔ بھائی کیا اشارے کنائے میں، واہ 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 واہ، آئے ہائے ہائے ہائے، ایک بار مل کے زوردار تالیاں بجا دیں، عثمان مینائی صاحب آپ سے مخاطب ہیں۔ آہا اپنے گھر میں اسے عزت سے ادب سے رکھو، وہ اگر ماں ہے تو گلیوں میں بھٹکتی کیوں ہے، واہ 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 واہ، جی بھائی عثمان صاحب کیا کہنے، اپنے گھر میں اسے عزت سے ادب سے رکھو، وہ اگر ماں ہے تو گلیوں میں بھٹکتی کیوں ہے، وہ اگر ماں ہے تو گلیوں میں بھٹکتی کیوں ہے۔ عرض کیا کہ آپ بھی آئیے ہم آپ کی دعوت کر دیں، سنو سنو، آپ بھی آئیے ہم آپ کی دعوت کر دیں، آپ بھی آئیے ہم آپ کی دعوت کر دیں، ہاں مگر آپ تو منگل کو نہیں کھاتے ہیں۔ ارے بھائی بابا بابا، ہاں مگر آپ تو منگل کو نہیں کھاتے، کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے، آپ بھی آئیے ہم آپ کی دعوت کر دیں، ہاں مگر آپ تو منگل کو نہیں کھاتے ہیں، ہاں مگر آپ تو منگل کو نہیں کھاتے ہیں۔ اور کیا کہ ہمارے کام زمانے کو یاد ہیں اب تک، ہمارے کام زمانے کو یاد ہیں اب تک، ہمارا نام بدلنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ یہ ہیں عثمان مینائی صاحب، واہ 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 واہ، ہمارا نام بدلنے سے کچھ نہیں ہوگا،
अर्ज किया कि मिटेगा बदन से करप्शन का हर दाम। मरु भाई, मरु भाई, अरे यार शेर सुनिए। जी जी अच्छा। मिटेगा बदन से करप्शन का हर दाम, मिटेगा बदन से करप्शन का हर दाम, कमल छाप साबुन से खाली नहा लो। मिटेगा करप्शन का हर दाग, मिटेगा बदन से करप्शन का हर दाग, कमल चाप साबुन से खाली नहा लो। मैं बहुत जमीन से शेर उठा के लाता हूँ, एक शेर हाजिर कर रहा हूँ, इसमें पूरे मुल्क के आवाम की तर्जुमानी मिलेगी। मैं शेर हाजिर करता हूँ कि मरीज कहते हैं सरकारी अस्पतालों के, मरीज कहते हैं सरकारी अस्पतालों के, मरीज कहते हैं सरकारी अस्पतालों के, इन अस्पतालों से तो इंतकाल अच्छा है। इन अस्पतालों से तो इंतकाल अच्छा है। वाह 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 भाई। मरीज कहते हैं सरकारी अस्पतालों के, इन अस्पतालों से तो इंतकाल अच्छा है। अर्ज किया है कि कभी जबर तो कभी जेर में निकलते हैं, कभी जबर तो कभी जेर में निकलते हैं, तेरे दीवाने तेरे फेर में निकलते हैं। वाह। कभी जबर तो कभी जेर में निकलते हैं, तेरे दीवाने तेरे फेर में निकलते हैं। मैं इन अमीरों के घर इसलिए नहीं जाता, मैं इन अमीरों के घर इसलिए नहीं जाता, बजाओ बेल तो बहुत देर में निकलते हैं। अरे भाई वाह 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 भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या कहने क्या कहने। ऐसे ही एक शायर साहब ने पढ़ते पढ़ते पानी मांगा तो पब्लिक से आवाज आई कि जालिम को पानी न देना वरना ताजा दम हो गया तो और दिमाग खाएगा। लेकिन उस्मान साहब के साथ ऐसी कोई बात नहीं, एक बार जोरदार तालियां बजा दें। उस्मान मिनाई साहब आपसे मुखातिब, कि बेल बजाओ फिर से पढ़ तो कभी जेर में निकलते हैं, तेरे दीवाने तेरे फेर में निकलते हैं, मैं इन अमीरों के घर इसलिए नहीं जाता, बजाओ बेल तो बहुत देर में निकलते हैं, बजाओ बेल तो बहुत देर में निकलते हैं। क्या कि हकीकत रूबरू हो तो अदाकारी नहीं चलती, हकीकत रूबरू हो तो अदाकारी नहीं चलती, खुदा के सामने बंदों की मक्कारी नहीं चलती, हकीकत रूबरू हो तो अदाकारी नहीं चलती, खुदा के सामने बंदों की मक्कारी नहीं चलती। तुम्हारा दबदबा खाली तुम्हारी जिंदगी तक है, तुम्हारा दबदबा खाली तुम्हारी जिंदगी तक है, किसी की कब्र के अंदर जमींदारी नहीं चलती। अरे भाई वाह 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 भाई, उस्मान भाई क्या कहने क्या कहने, क्या किसी की कब्र के अंदर जमींदारी नहीं, तुम्हारा दबदबा खाली तुम्हारी जिंदगी तक है, किसी की कब्र के अंदर जमींदारी नहीं चलती। अर्ज क्या है कि इस जबरो तशद्दुद से जमीन पाक करेंगे, इस जबरो तशद्दुद से जमीन पाक करेंगे, जालिम के तकब्बुर को हम ही खाक करेंगे। इस जबरो तशद्दुद से जमीन पाक करेंगे, जालिम के तकब्बुर को हम ही खाक करेंगे। तुम जंग के मैदान में तलवार चलाओ, तुम जंग के मैदान में तलवार चलाओ, हम जंग के मैदान में मिसवाक करेंगे। वाह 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 वाह, तुम जंग के मैदान में तलवार चलाओ, हम जंग के मैदान में मिसवाक करेंगे। यार वो पहुंचाई दे, ये बहुत माइक, बहुत माइक ठीक कीजिए भाई, माइक ठीक कीजिए। ये खुसूस, ये रंगीन पानी है। तुम जंग के मैदान में तलवार चलाओ, हम जंग के मैदान में मिसवाक करेंगे। अर्थ क्या है कि कितने तूफान हैं, कितने हैं भंवर पानी में, कितने तूफान है, कितने हैं भंवर पानी में, कोई महफूज नहीं होता सफर पानी में, कोई महफूज नहीं होता सफर पानी में। मैं गुजर जाऊंगा मूसा की तरह दरिया से, मैं गुजर जाऊंगा मूसा की तरह दरिया से, मूसा की तरह दरिया से। यार पढ़ नहीं पा रहे, बहुत खींच रहा है। उस पर रुमाल डाल दीजिए, उस पर कुछ रुमाल दो, दूसरा वाला माइक, हाँ बोलो कार्डलेस का ये लीजिए। हेलो हेलो, हेलो हेलो, हाँ
कितने तूफान हैं, कितने हैं भंवर पानी में, कोई महफूज नहीं होता तफर पानी में। मैं गुजर जाऊंगा मूसा की तरह दरिया से, मैं गुजर जाऊंगा मूसा की तरह दरिया से, तुझ में हिम्मत है जराती तो उतर पानी में। वाह वाह वाह, मैं गुजर जाऊंगा मूसा की तरह दरिया से, तुझ में हिम्मत है जराती तो उतर पानी में। अर्ज क्या है कि बस्ती भी तुम्हारी है, जंगल भी तुम्हारे हैं। बस्ती भी तुम्हारी है, बस्ती भी तुम्हारी है, जंगल भी तुम्हारे हैं, हाथी भी तुम्हारे हैं, पैदल भी तुम्हारे हैं, हाथी भी तुम्हारे हैं, पैदल भी तुम्हारे हैं। जिस झूठ को तुम चाहो फैलाओ जमाने में, जिस झूठ को तुम चाहो फैलाओ जमाने में, अखबार तुम्हारे हैं, चैनल भी तुम्हारे हैं। वाह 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 वाह, जिस झूठ को तुम चाहो फैलाओ। वाह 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 वाह, ए अरु बस ठीक है, घड़ियाल हो क्या, जिस झूठ को तुम चाहो फैलाओ जमाने में, अखबार तुम्हारे हैं, चैनल भी तुम्हारे हैं। अर्थ क्या है कि गैर मुल्कों में मेरा देश हनक पा जाता, गैर मुल्कों में मेरा देश हनक पा जाता, इन अंधेरों में भी थोड़ी सी चमक पा जाता। झूठ का खेल जो होता कहीं ओलंपिक में, झूठ का खेल जो होता कहीं ओलंपिक में, अपना फेंकू भी तो सोने का पदक पा जाता। अरे भाई वाह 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 वाह, ये लीजिए साहब, माइक भी तैयार होके आ गया। वाह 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 वाह, अपना फेंकू भी तो सोने का पदक पा जाता। वाह उस्मान भाई, उस्मान भाई, नमरूद हो शद्दाद हो फिरौन, मुझे बस सुना दीजिए, पढ़िएगा एक बार। गैर मुल्कों में मेरा देश हनक पा जाता जनाब, इन अंधेरों में भी थोड़ी सी चमक पा जाता। झूठ का खेल जो होता कहीं ओलंपिक में, अपना फेंकू भी तो सोने का पदक पा जाता। अर्थ क्या है कि नमरूद हो शद्दाद हो दज्जाल हो, क्या हो, नमरूद हो शद्दाद हो दज्जाल हो, क्या हो, सांपों की कोई नस्ल हो घड़ियाल हो, क्या हो, सांपों की कोई नस्ल हो घड़ियाल हो, क्या हो, जालिम की हुकूमत की बहुत करते हो तारीफ, जालिम की हुकूमत की बहुत करते हो तारीफ, तुम कौम के रहबर हो कि कव्वाल हो, क्या हो। वाह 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 वाह, जालिम की हुकूमत की हजरत करते हो तारीफ। उस्मान भाई एक मिनट, एक छोटी सी बच्ची फिजा नाम की है जो खो गई है, बहुत देर हुए हैं, मिल नहीं रही है, गुलाबी कलर की टी शर्ट और शायद कच्चा उसने पहना हुआ है, छोटी सी बच्ची है, अगर किसी को भी मिल जाए तो बराह करम उसको दें, अगर कहीं सोई हुई हो किसी के आसपास में तो आप ज़रूर इत्तला दे दें कमेटी के लोगों को। बहुत अच्छा उस्मान भाई। जी उस्मान मीनाई साहब, नमरूद हो शद्दाद हो दज्जाल हो, क्या हो, सांपों की कोई नस्ल हो घड़ियाल हो, क्या हो, जालिम की हुकूमत की बहुत करते हो तारीफ, तुम कौम के रहबर हो कि कव्वाल हो, क्या हो, और क्या कि किसी खजाने ना कारून की जरूरत है, किसी खजाने ना कारून की जरूरत है, हमारे इश्क पे मजमून की जरूरत है, हमारे इश्क पे मजमून की जरूरत है। बिना तलाक के बीवी को छोड़ने वाले, बिना तलाक के बीवी को छोड़ने वाले, तेरे लिए भी तो कानून की जरूरत है। वाह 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 वाह, जनाब ये लोग कह रहे हैं कि पानी की चाहे दो बोतलें रख दो, लेकिन उस्मान साहब को अभी बुलाओ, एक बार जोरदार तालियां बजा दें, वो पानी पी के ताज़ा दम हो रहे हैं और फिर वो आएंगे और आपसे मुखातिब होंगे। जनाब उस्मान मीनाई आपके आपसे रूबरू। जी जी पानी रख दिया आपके हुक्म के मुताबिक। ये ज्यादा सही, ये कांग्रेसी लग रहा है। वाह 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 वाह, इसी खजाने ना कारून की जरूरत है, हमारे इश्क पे मजमून की जरूरत है, बिना तलाक के बीवी को छोड़ने वाले, तेरे लिए भी तो कानून की जरूरत है, तेरे लिए भी तो कानून की जरूरत है। जी इरशाद, ये शेर जो सच थे वही शेर निकाले हमने,
शेर जो सच थे वही शेर निकाले हमने, अपने होठों पे लगाए नहीं ताले हमने। वाह। अपने होठों पे लगाए नहीं ताले हमने, आयतल कुर्सी हिफाजत के लिए काफी है, आयतल कुर्सी हिफाजत के लिए काफी है, अपने घर में कभी कुत्ते नहीं बोले हमने। वाह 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 वाह, क्या कहने क्या कहने क्या कहने, आयतल कुर्सी हिफाजत के लिए काफी है। सदर मुशायरा हाजी इम्तियाज साहब आपको दुआओं से नवाज रहे हैं। वाह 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 वाह, क्या कहने। आयतल कुर्सी हिफाजत के लिए काफी है, अपने घर में कभी कुत्ते नहीं पाले हमने, अर्थ क्या है कि हमको तुम समझो वो बीनाई नहीं मिल सकती, हमको तुम समझो वो बीनाई नहीं मिल सकती, लू में रहना कभी पुरवाई नहीं मिल सकती, लू में रहना कभी पुरवाई नहीं मिल सकती, चाहे रॉकेट में उड़ो चाहे जहाजों में उड़ो, चाहे रॉकेट में उड़ो चाहे जहाजों में उड़ो, तुमको राख की ऊंचाई नहीं मिल सकती। वाह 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 भाई, वाह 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 वाह, चाहे रॉकेट में उड़ो चाहे जहाजों में उड़ो, तुमको बुर्राक की ऊंचाई नहीं मिल सकती। अर्थ क्या है कि न जाने कौन से शहरे अदब से लौटा है मरूब भाई, न जाने कौन से शहरे अदब से लौटा है, खिताब करने लगा है वो जब से लौटा है, खिताब करने लगा है वो जब से लौटा है, हर एक काम को कहता है शिर्क और बिदत, हर एक काम को कहता है शिर्क और बिदत, नया नया वो सऊदी अरब से लौटा है। नया नया वो सऊदी अरब से लौटा है, न जाने कौन से शहर अदब से लौटा है, खिताब करने लगा है वो जब से लौटा है, हर एक काम को कहता है शिर्क और बिदत, नया नया वो सऊदी अरब से लौटा है, और क्या है कि नई जबां नए बाजू निकाल लेता है, नई जबां नए बाजू निकाल लेता है, नई अदा नए घेसू निकाल लेता है, नए घेसू निकाल लेता है, और गमों पर उसके कभी एतबार मत करना, गमों पर उसके कभी एतबार मत करना, वो प्यास काट के आंसू निकाल लेता है। आहा, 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 क्या कहना क्या कहना, गमों पर उसके कभी एतबार मत करना, वो प्यास काट के आंसू निकाल लेता है, और क्या है कि सियार रात को सूरज की रोशनी मारे, सियार रात को सूरज की रोशनी मारे, जहालतों को जमाने में बस नबी मारे, और वो जिसने कंकरी शैतान को नहीं मारी, वो जिसने कंकरी शैतान को नहीं मारी, वो हज से लौट के नेता को कंकरी मारे। वो फातिहा पढ़ लो। वाह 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 वाह, फिर से जहमत फरमाइए। वाह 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 वाह, वो जिसने कंकरी शैतान को नहीं मारी, वो हज से लौट के नेता को कंकरी मारे, वो हज से लौट के नेता को कंकरी मारे, और क्या की रसूल और अबू बकर की हिफाजत में, रसूल और अबू बकर की हिफाजत में अजीब किस्म का ताला लगाए बैठी है, रसूल और अबू बकर की हिफाजत में अजीब किस्म का ताला लगाए बैठी हैं, वहां पे साजिशें गिरगिट की चल नहीं सकती, वहां पे साजिशें गिरगिट की चल नहीं सकती, जहां पे मकड़ियां जाला लगाए बैठी हैं। वाह वाह, अरे भाई क्या ताली है, वाह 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 वाह, वहां पे साजिशें गिरगिट की चल नहीं सकती, जहां पे मकड़ियां जाला लगाए बैठी हैं। क्या कहने, और क्या है कि ये कैसा अदल ये कैसा निजाम आया है, ये कैसा अदल ये कैसा निजाम आया है, हर एक शख्स के हाथों में जाम आया है, कहो यहूद से अख्ता की चाबियां दे दें, कहो यहूद से अख्ता की चाबियां दे दें, उमर के साथ उमर का गुलाम आया है। वाह वाह, कहो यहूद वाह वाह, चाबियां दे दें, फातिहा पढ़, उमर के साथ उमर का गुलाम आया है, और क्या है कि शामिल तो खून मेरा भी इस गुलसिता में है, पाकिस्तान भेज को जो वीजा बांटते हैं उनके लिए ये शेर हाजिर कर रहा हूँ, शामिल तो खून मेरा भी इस गुलसिता में है, शामिल तो खून मेरा भी इस गुलसिता में है, किरदार कुछ ना कुछ तो हर एक दास्ता में, किरदार कुछ ना कुछ तो हर एक दास्ता में है, कितनों की राख बह के गई है विदेश में, कितनों की राख बह के गई है विदेश में, मेरी तो कब्र भी मेरा हिंदुस्तान में। वाह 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 भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद।